ये इसका स्टाइल है। हाँ डॉक्टर तो नहीं दिखता है, बहुत आप देखो इसको ऑफ कैसे करते डिस्क हो जाएगा भाई, डिस्क हो जाएगा। अब वो नागपुरी तो हम जानते हैं, जो भी आपको लगाई थी अपने हिसाब से। और यहाँ पे म्यूज़िक का क्लास देते हुए अपने शिवेश्वर सर। वो भी बनाना पड़ता है बहुत उम्दा। भाई के हाथ में कीबोर्ड आ गया है, भाई बहुत खुश है अब, बहुत ज़्यादा खुश है अब, रोनेगा भाई। रोना मत भाई। चलो भाई जल्दी बिस्मिल्लाह करो। भाई के चेहरे की खुशी देख लो, माथे पे सिकन नहीं है बिल्कुल, पसीना सीना सब दूर चला गया भाई का। इतनी खुशी मेरे आज तक नहीं दिखी भाई के चेहरे पे। ये क्या पूछ रहा है, कहाँ है भैया? हाँ फर्स्ट ट्राई कर रहा है भाई अपना कीबोर्ड पे, अपने कॉर्ग पे हाथ फेरता हुआ।